तो हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ कि यार आप सभी भाई अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, तो यार आप सभी लोगों के यार मतलब भाइयों के सभी कमेंट्स आ रहे थे कि ये जियो फ़ोन में हम रिंगटोन डाउनलोड कैसे करें, हम MP3 सॉन्ग्स डाउनलोड कैसे करें, जियो फ़ोन के लिए हम रिंगटोन डाउनलोड कैसे करें। सो गाइस, तो आपके यहाँ पर सारे डाउट क्लियर कर दूंगा, आपके लाइव प्रूफ यहाँ पर दिखलाने वाला हूँ। और गाइस यहाँ पर ये वेबसाइट की ट्रिक है, मैं यहाँ पर भावेश कोकर भाई ने मैं ये बताई है। गाइस आप भी हमें कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो, आपके पास जो भी ट्रिक है कमेंट सेक्शन में बताइए, आपका भी नाम यहाँ पर आ सकता है। सो फ्रेंड्स, तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। सो फ्रेंड्स, तो सिंपल से यहाँ पर आपको जियो फोन के ब्राउजर को कर लेना है ओपन, और गाइस स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। गाइस काफ़ी कमाल की ट्रिक, और यहाँ पर आप कोई भी यहाँ पर रिंगटोन है डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, सिंपल से यहाँ पर आपको जियो फोन के ब्राउजर को कर लेना है ओपन। गाइस काफ़ी कमाल की यहाँ पर वेबसाइट है, आप जो भी यहाँ पर आपकी मनपसंद रिंगटोन है वो आप सिंपल से यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर ये वेबसाइट है mobcup.net। तो गाइस काफ़ी कमाल की ये वेबसाइट है, और इससे आप मतलब आपकी मनपसंद रिंगटोन है जो भी है, आपको XYZ जो भी आप रिंगटोन डाउनलोड करना चाहते हो वो आप सभी इसमें कर सकते हो। गाइस यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट है। गाइस वीडियो को स्किप करोगे तो बिल्कुल भी आ रही है समझ में नहीं आएगी। तो गाइस काफ़ी कमाल की है, आपको ट्रिक इसमें बताने वाला हूँ। और जो भी भाई यार चैनल पे नहीं हो तो चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो यार प्लीज़ भाई आप, क्योंकि आपको मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, और वीडियो को लाइक नहीं करते यार एक प्यारा सा लाइक भी कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो गाइस यहाँ पर वेबसाइट ओपन होने के बाद में आपको यहाँ पर व्यू ओरिजिनल पर आपको कर देना है क्लिक। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर व्यू ओरिजिनल पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने न्यू इंटरफेस आ जाएगा, न्यू पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर न्यू पेज यहाँ पर रिलोड हो रहा है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पूरी तरीके से यहाँ पर पेज हो चुका है ओपन। और गाइस यहाँ पर जो भी आपको रिंगटोन अच्छी लगती है वो आप रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस 100% यहाँ पर ये ट्रिक वर्क करी अच्छे से वर्क करती है गाइस। और यहाँ पर इस रिंगटोन को डाउनलोड कैसे करें वो भी यहाँ पर ट्रिक। तो गाइस यहाँ पर देख सकते तेरे बिना जीना सजा हो गया। तो गाइस ये रिंगटोन आप डाउनलोड कैसे करें गाइस, तो यहाँ पर पूरी ट्रिक यहाँ पर बताने वाला हूँ। सिंपल से यहाँ पर यहाँ डाउनलोड का यहाँ पर साइन दे रखा है, तो आप इस साइन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर MP3 अभी डाउनलोड नहीं होगी गाइस। सो आप देख रहे हो अभी MP3 है रिंगटोन ये भी डाउनलोड हो जाएगी, तो ऐसे नहीं होगी। सो फ्रेंड्स, आपको इसको सुनना चाहते हो तो यहाँ पर सुन भी सकते हो ऑनलाइन, इसमें आपका कोई इसमें आपको नहीं लगेगा चार्ज वगैरह। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ये रिंगटोन चालू हो चुकी है। तो गाइस यहाँ पर इसको डाउनलोड कैसे करें वो भी इसमें बताऊंगा। तो गाइस यहाँ पर जैसे यहाँ पर तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुकी है। सो फ्रेंड्स, हमने ये MP3 यहाँ पर रिंगटोन डाउनलोड की थी, वो यहाँ पर डाउनलोड कंप्लीट हो चुकी है। गाइस यहाँ पर लाइव प्रूफ यहाँ पर मैं दिखला रहा हूँ। तो गाइस ये ट्रिक आपको कैसी लगी है, ट्रिक अच्छी लगी है तो यार इस वीडियो को लाइक करें, और भाई के चैनल का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, यार भाई को भी यार सपोर्ट करें। और मन में जो भी ट्रिक है या जो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो गाइस ये ट्रिक आपको अच्छी लगी तो यार इस वीडियो का एक प्यारा सा लाइक कर देना, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। गुड बाय, जय हिंद और वंदे मातरम।